हेलो गाइस। तो यार आज हम बात करने वाले हैं द मशीनिस्ट मूवी के एंडिंग एक्सप्लेन के बारे में। तो यार ये मूवी रिलीज हुई थी 2004 में। ये मूवी एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर मूवी थी। इस फिल्म में क्रिस्टियन बेल लीड रोल में है, जो कि हमारे बैटमैन रह चुके हैं। क्रिस्टियन बेल को इस मूवी के लिए क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा तारीफ की थी, क्योंकि क्रिस्टियन बेल एक ऐसे एक्टर है जो अपनी फिल्म के लिए खुद को इतना ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। तो उन्होंने द मशीनिस्ट मूवी के लिए खुद का वजन 28 किलो तक कम किया था, और ये बहुत बड़ी बात है। तो बात करते हैं मूवी के प्लॉट की। तो ये मूवी एक मशीनिस्ट ट्रेवर रेजनिक के बारे में है, जो अपने पास्ट में हुए एक्सीडेंट की वजह से इंसोम्निया बीमारी का शिकार हो जाता है। इस बीमारी के चलते वो कभी सो नहीं पाता, और उसे नींद नहीं आने के कारण इमेसिएशन का भी शिकार हो जाता है। इमेसिएशन एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें एक्सट्रीम तरीके से हमारा बॉडी वेट कम होते रहता है, और साथ ही शरीर के मसल्स भी कम होते रहते हैं। इसकी वजह से इंसान स्केलेटन जैसे दिखने लगता है। इंसोम्निया की वजह से उसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होने लगती है, और साथ में हेलुसिनेशन भी। और उसका ऐसा बिहेवियर देखकर उसके साथ काम करने वाले लोग उससे दूर हो जाते हैं। इसी के चलते उसके साथ काम करते हुए एक वर्कर का हाथ कट जाता है, जिसकी वजह से उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है। उसके इस मेंटल कंडीशन की वजह से उसे क्या क्या प्रॉब्लम होती है, अब हम देखते हैं। तो मूवी शुरू होती है और हम देखते हैं ट्रेवर ने किसी का खून कर दिया है, और उसे एक कालीन में बांधकर वो समुद्र में फेंकने जाता है कि तभी किसी को अपनी तरफ आता देख वो कालीन को जल्दी से समुद्र में फेंक देता है। पर जब वो शख्स उसके पास आता है तो वो उसे देखकर काफी हैरान हो जाता है। फिर वो अपने घर आ जाता है। घर आकर उसे दीवार पर एक स्टिकर चिपका हुआ मिलता है, जिसमें लिखा होता है हु आर यू। फिर यहाँ स्टोरी कट होकर पास में जाती है। यहाँ हम देखते हैं ट्रेवर एक लड़की के साथ होता है जिसका नाम स्टीवी होता है, और वो उसके घर में ही होता है। यहाँ हम देख सकते हैं कि स्टीवी के साथ रहना ट्रेवर को काफी ज्यादा अच्छा लगता है, तो वो यहाँ रोज आते जाते रहता है। ट्रेवर एक फैक्ट्री में काम कर रहा होता है, पर उसे कॉफी पीना हो तो वो एयरपोर्ट पर चले जाता है। वहाँ पर एक वेट्रेस है जिसका नाम मारिया होता है। उससे बात करना उसे अच्छा लगता है, लेकिन मारिया से वो ये कहता है कि वो कब्रिस्तान में काम करता है। कॉफी पीने के बाद वो हमेशा उसके लिए एक अच्छी सी टिप छोड़ जाता है, जो कि उसे इंसोम्निया या इमेसिएशन की बीमारी होती है, जिसकी वजह से उसका वेट रोज कम होते रहता है। तो वो अपने वेट का रिकॉर्ड हमेशा लिख कर रखता है। हम आगे देख सकते हैं कि उसके बिहेवियर की वजह से उसके सीनियर टक्कर के साथ उसकी बहस हो जाती है, जिसकी वजह से टक्कर अपने बॉस को उसकी शिकायत कर देता है और जबरदस्ती उसका मेडिकल चेकअप करवाता है। यहाँ ट्रेवर गुस्सा होकर फैक्ट्री से बाहर निकल जाता है और सिगरेट जलाने के लिए वो अपने कार में जाता है। तभी उसे कुछ याद आ जाता है, पर वो इग्नोर कर देता है। यहाँ उसकी मुलाकात इवान नाम के एक आदमी से होती है, जो उसे बताता है कि वो भी उसी की फैक्ट्री में काम करता है। पर ट्रेवर से कहता है कि मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। तो वो बताता है कि वो रेनॉल्ड की जगह पर आया है, क्योंकि रेनॉल्ड को पुलिस ने पकड़ लिया है। फिर आगे हम देखते हैं कि ट्रेवर स्टीवी को बताता है कि वो 1 साल से सोया नहीं। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि ट्रेवर अपने कोवर्कर मिलर को मदद के लिए बुलवाता है, लेकिन यहाँ पे इवान उसका ध्यान भटका देता है। इस वजह से मिलर का हाथ मशीन में आकर कट जाता है। वो इवान की तरफ देखता है, पर वहाँ कोई नहीं होता। फिर अगले सीन में ट्रेवर घर जाता है, पर हम देखते हैं कि उसे एक नोटिस आया हुआ होता है, जो कि बिजली का बिल का होता है। फिर वो एक नोट बनाकर फ्रिज पर चिपकाने जाता है कि उसे फ्रिज पर पहले से एक नोट मिलती है, जिसे देखकर वो हैरान होता है। फिर वो अपने मकान मालिक को किराया देने के बहाने से पूछता है क्या उसने घर में किसी को आते हुए देखा है। फिर वो कहती है नहीं। यहाँ हम अगले सीन में देखते हैं कि इंश्योरेंस वाले ट्रेवर को हादसे के बारे में पूछताछ करने के लिए बुला रहे होते हैं। तो वो बताता है कि उसका ध्यान भटक गया था इवान की वजह से। फिर उसका बॉस बोलता है कि इवान नाम का कोई भी बंदा इस कंपनी में काम नहीं करता। फिर सब सोचते हैं कि वो मेंटली अनस्टेबल है। फिर आगे हम देखते हैं अपने इस कंडीशन की वजह से पैरानिया स्टेट में वो चला जाता है। पैरानिया स्टेट एक ऐसी स्टेट होती है जहाँ डिल्यूजन पैदा होते हैं, जैसे किसी से जेलसी होना या कुछ चीजें दिखना जो असल में होती नहीं, और इसी वजह से उसको क्रॉनिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर भी हो सकता है। पर वो इन सब बातों को छोड़कर एयरपोर्ट पर मारिया से मिलने जाता है और उसके साथ मदर डे सेलिब्रेट करने का प्लान बनाता है उसके बेटे निकोलस के साथ। यहाँ नोटिस करने वाली बात यह है कि जब भी वो घड़ी की तरफ देखता है तो घड़ी में 1:30 ही हुए होते हैं। फिर धीरे धीरे ट्रेवर के सारे कलीग सोचते हैं कि एक पागल है और उससे बातचीत करना कम कर देते हैं। फिर वो फैक्ट्री के बाहर एक लाल गाड़ी में इवान को जाते देखता है और उसका पीछा करता है, और वो दोनों एक पब में मिलते हैं। यहाँ वो इवान को बताता है कि तुम्हारे वजह से मिलर की जान जाते
जाते जाते बची है। और वो कहता है इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी, सिर्फ तुम्हारी ही गलती थी। फिर ट्रेवर को इवान के पॉकेट से एक फोटो मिलती है जो कि रेनॉल्ड और इवान की होती है और वो सोचता है कि ये सब रेनॉल्ड करवा रहा है। फिर आगे उसे अपने एक फ्रिज पर एक नोट मिलती है जिसके लास्ट 2 वर्ड होते हैं ER। वो काफी डिप्रेस हो जाता है और उसे कचरे में फेंक देता है और स्टीवी के पास चला जाता है और उसे कहता है कि मेरे खिलाफ कोई साजिश कर रहा है, जिसकी वजह से दफ्तर में सब लोग उसके खिलाफ हो गए हैं और उसे वहाँ से निकाल देना चाहते हैं। फिर वो फ्रिज पर लगे नोट की पहेली को सुलझाने लगता है और वो नाम शायद टकर है और वही है जो उसके खिलाफ साजिश कर रहा है। तो ऐसे वो हर किसी पर शक करने लगता है। फिर वो मारिया के साथ और उसके बेटे निकोलस के साथ पार्क में जाता है और उनकी फोटो खींचने लगता है। फोटो खींचते समय उसे कुछ याद आ जाता है पर वो इग्नोर करके आगे चल देता है और निकोलस के साथ फन हाउस राइड पर जाता है जिसका नाम रूट 666 होता है, जहाँ पर निकोलस को मिर्गी का दौरा पड़ जाता है पर बाद में वो ठीक हो जाता है। फिर ट्रेवर मारिया के घर उसे छोड़ने जाता है। वहाँ वो घड़ी में देखता है 1:30। ये हर बार 1:30 का टाइम क्यों दिखाई देता है इसके बारे में हम बाद में जानेंगे। फिर मारिया के घर में उसे मदर डे की एक नोट मिलती है जो कि सेम टू सेम उसके घर में बनी नोट की तरह होती है, जिसमें एक ड्राइंग होती है। वो अपने घर आकर डस्टबिन से वो नोट निकालकर उसकी पहेली को पूरा करता है जो कि वर्ड मदर बनता है। तो उसे याद आता है कि बचपन में वो भी उसी पार्क में सेम जगह पर अपनी माँ के साथ गया था। अगले सीन में हम देखते हैं कि मिलर अपने इंश्योरेंस के पैसे लेने फैक्ट्री में आता है। तब ट्रेवर उससे माफी मांगता है। फिर काम करते समय ट्रेवर की एक बाजू मशीन में फंस जाती है तो वो सभी लोगों को गालियां देता है और कहता है तुम सब मुझे मारने की कोशिश कर रहे हो और आपने इस बिहेवियर की वजह से उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है। वो अपने घर जाता है। वहाँ उसने बिजली का बिल नहीं भरा होता है, इस वजह से उसकी लाइट चली गई होती है। फिर उसके बाद उसकी मकान मालिक उसके घर आती है। फिर वो अपने मकान मालिक पर ही शक करने लगता है कि वो उसके घर में नोट छोड़ देती है, पर ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ हम देखते हैं उसके फ्रिज से खून निकल रहा होता है और फ्रिज पर और एक नोट होती है और उसे वो पूरा करता है तो वो वर्ड मिलर बनता है। फिर वो सोचता है कि ये सब मिलर ही उसके साथ कर रहा है। फिर वो मिलर से मिलने उसके घर जाता है और उस पर इल्जाम लगाता है और मिलर उसे मारकर भगा देता है। जाते समय उसे इवान की गाड़ी दिखाई देती है और वो उसका पीछा करने लगता है और पीछा करते समय वो उसके गाड़ी का नंबर नोट कर लेता है, पर पेट्रोल खत्म होने के कारण वो उसके पीछे नहीं जा पाता। पर व्हीकल एजेंसी में जाता है। वहाँ वो गाड़ी के बारे में पता करने लगता है, पर वहाँ एक ऑफिसर उसे कहता है जब तक क्राइम सीन ना हो या कोई हादसा ना हो तब तक वो इन्फॉर्मेशन किसी के साथ भी शेयर नहीं कर सकते। तो वो जानबूझकर किसी कार से अपना एक्सीडेंट करवा लेता है और इवान के खिलाफ हिट एंड रन का रिपोर्ट लिखवाने पुलिस स्टेशन जाता है। वहाँ उसे पता चलता है कि जिस गाड़ी की रिपोर्ट वो करने जा रहा होता है वो असल में उसी की होती है। दरअसल 1 साल पहले उसने अपने गाड़ी की टूटने की रिपोर्ट लिखवाई थी। उसे कुछ समझ नहीं आता। अपने आप को झूठा पड़ता देख वो वहाँ से भाग जाता है। फिर वो स्टीवी के पास चला जाता है। वहाँ स्टीवी उसके जख्म साफ करती है और उसे दूसरे कपड़े देती है। फिर ट्रेवर को वहाँ इवान की फोटो दिखाई देती है जो कि रेनॉल्ड के साथ वाली होती है। वो सोचता है स्टीवी भी रेनॉल्ड और इवान के साथ मिली हुई है। स्टीवी उसे कहती है कि इस फोटो में रेनॉल्ड और तुम हो, पर वो मानने को तैयार नहीं होता और उन दोनों में झगड़ा शुरू हो जाता है और स्टीवी ट्रेवर को घर से निकाल देती है। फिर वो एयरपोर्ट पर जाता है लेकिन वहाँ किसी नए वेट्रेस को देखकर मारिया के बारे में पूछने लगता है। वो वेट्रेस बोलती है यहाँ कोई मारिया नाम की लड़की ये वेट्रेस काम नहीं करती, पिछले 1 साल से मैं ही तुम्हें सर्व कर रही हूँ। तो इस बात से वो और ज्यादा चिढ़ जाता है और सोचता है सब लोग उसे पागल बनाने में जुड़े हैं। फिर वहाँ से निकलते हुए उसे इवान की गाड़ी दिखाई देती है तो देखता है इवान निकोलस को लेकर उसी के अपार्टमेंट में जा रहा होता है। तो ट्रेवर यहाँ डर जाता है कि इवान निकोलस को मार ना दे। उनके पीछे रूम में चला जाता है पर वहाँ सिर्फ इवान ही होता है और निकोलस को काफी आवाज देने पर वहाँ कोई नहीं होता। फिर इवान और ट्रेवर में फाइट हो जाती है। फिर ट्रेवर इवान को चाकू से मार देता है और निकोलस को ढूंढता है, वो उसे कहीं नहीं मिलता। फिर वो अपने फ्रिज के पास जाता है जिसमें से बहुत सारा खून बाहर निकल आ रहा होता है। वो उसे खोलता है, उसे मछली के कटे हुए सर और सड़ा हुआ फूड मिलता है। फिर उसे एकदम से फ्लैशबैक आता है। फिर वो वही फिशिंग वाली फोटो देखता है जो कि रियलिटी में हेल्दी वाले ट्रेवर की होती है। यहाँ हम फिर से मूवी का स्टार्टिंग वाला सीन देखते हैं जहाँ पर ट्रेवर इवान को कालीन में बांधकर समुद्र में फेंकने जाता है। वो किसी को अपनी तरफ आता देख जल्दी से कालीन को फेंक देता है। फिर कालीन रोल होते हुए खुल जाती है और वो देखता है उसमें कोई बॉडी नहीं होती। फिर उस पर कोई टॉर्च मारता है और वो उसे देखता है और हैरान हो जाता है
कि वो इवान ही होता है जो कि उस पर हंस रहा होता है। फिर वो घर आ जाता है और उसे सब याद आ जाता है और मिरर में खुद को देखकर कहता है मुझे पता है तुम कौन हो। तब हमें पता चलता है असली कांड। 1 साल पहले उसने एक बच्चे को सड़क पार करते समय उसने गलती से उड़ा दिया था। दरअसल गाड़ी का लाइटर यूज करते समय उसकी नजर हट गई थी, जिससे ये एक्सीडेंट हो जाता है और वो बच्चा वही मर जाता है। और ये एक्सीडेंट ठीक 1:30 पर होता है, जिसकी वजह से जब वो एयरपोर्ट पर या किसी इमेजिनेशन पर्सन के साथ होता है तब घड़ी में 1:30 ही टाइम होता है। वो वहाँ से गाड़ी भगा ले जाता है और एक्सीडेंट के बाद पुलिस स्टेशन जाने के अलावा एयरपोर्ट पर चला जाता है। इसीलिए एयरपोर्ट पर वो अपनी इमेजिनेशन मारिया से मिलता है। इसका परिणाम ऐसा होता है कि वो अपने दिल में उस एक्सीडेंट के लिए खुद को ही गिल्टी मानता है और उसकी यही गिल्ट उसका इमेसिएशन, इंसोम्निया और लॉस्ट ऑफ मेमोरी का कारण बन जाता है और उसे हेलुसिनेशन आने लगते हैं। इस एक्सीडेंट की विटनेस उस लड़के की माँ होती है जो कि मारिया जैसे दिखाई देती है और इवान सिर्फ उसके इमेजिनेशन में ही होता है जो कि असल में होता ही नहीं, जो कि उसको हमेशा एक्सीडेंट के बारे में याद दिलाते रहता है। फिर वो वही मिसिंग लेटर पूरा करता है और फाइनली वो लेटर बनता है किलर। यहाँ हमें पता चलता है कि उसकी मेंटल कंडीशन की वजह से उसे भूलने की बीमारी कुछ ज्यादा हो जाती है और अपने लिए ही वो खुद ही नोट छोड़ देता है और लास्ट में अपने गिल्ट से तंग आकर वो पुलिस स्टेशन जाकर गुनाह कबूल कर लेता है और अपने खिलाफ ही हिट एंड रन की कंप्लेंट लिखवाता है और जेल में जाते ही वो कहता है अब वो बस सोना चाहता है। तो यहाँ मूवी खत्म हो जाती है। आई होप आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। तो यार आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि